एंटीटसिव ऐसे ड्रग होते हैं जो टस्क को कंट्रोल करने का काम करते हैं, उनको रिड्यूस करने का काम करते हैं। तो फिर टस्क क्या होता है? अगर आप एक टीचर हैं मेरी तरह, तो क्लास में लंबा चौड़ा लेक्चर ले रहे हैं तो आपका गला कई बार सूख जाता है, जिसके कारण से आपको बीच बीच में ऐसा करना पड़ता है। या अगर नॉर्मल व्यक्ति भी हैं तो कोई भी मैक्रोजम अगर चला गया है तो वो आपको इरिटेट करेगा। इसके कारण से आपको इस तरह के इरिटेशन फेस करने पड़ते हैं। एंटीटसिव ड्रग ऐसे ड्रग हैं जो इस तरह के टस्क के इंफॉर्मेशन जो कि इस पर्टिकुलर पार्ट से ब्रेन तक पहुंच रहा है, इनके इसी मूवमेंट को रोकने का काम करते हैं। या तो इस पर्टिकुलर पार्ट पे जहां पे टस्क का स्टिमुलस इनिशिएट हो रहा है वहां पे मास्किंग करने का काम करते हैं, ताकि वो मास्क हो जाए और उसका जो सिग्नल है ब्रेन तक ना पहुंचे। और इन दोनों तरीके से वो आपके टस्क को कंट्रोल करता है, मिनिमाइज करता है, और ऐसे ही एजेंट को हम एंटीटसिव बोलते हैं।